मौका उनको पहले मिला था, ठीक है, उन्होंने नहीं कर पाए, अब इनका मौका है। अखिलेश यादव वहीं पीडीए की बात कर रहे हैं। वो उनके कान बहरे हैं, वो अपने कानों की ठेठ निकलवाएं, उनके ऊपर आंखों पर मोतियाबिंद आ गया है। अखिलेश यादव तो बहुत बेकार आदमी, जो अपने बाप का नहीं हुआ पब्लिक का क्या होगा। केवल सैफई हेलीकॉप्टर उतारने से पूरा प्रदेश का ये सत्ता नहीं चलती है। क्या इस बार 27 में गरजेगा बाबा का बुलडोजर या फिर रफ्तार पकड़ती दिखेगी अखिलेश की साइकिल? जी हाँ, हमारी मौजूदगी है पीलीभीत में। आज पीलीभीत की जनता से जानेंगे क्या 27 का माहौल क्या कुछ होने वाला है। तो बिना विलंब किए शुरू करते हैं अपना नया शो जनता सब जानती है, पावर्ड बाय गोल्डी ग्रुप्स। सर क्या नाम है? प्रभुप्रीत सिंह। क्या कुछ कहेंगे, कैसा माहौल है उत्तर प्रदेश का और खासकर पीलीभीत का माहौल देखिए कैसा है? बहुत अच्छा माहौल है, बढ़िया है, विकास अच्छा किया है। मैं तो पूरमपुर से हूँ जी। वहाँ पे हमारे 3.5 किलोमीटर का इन्होंने पुल बनाया है शारदा पे, ठीक है, वो आगे 27 में चालू हो जाएगा। बहुत विकास है, लाइट अच्छी आती है, ठीक है। 27 में बाबा जी का बड़ो चलेगा। और लोग कह रहे हैं विकास हुआ ही नहीं, सिर्फ जो है बाबा जी सिर्फ बात कर रहे हैं, मंदिर मस्जिद की बात कर रहे हैं, धर्मवाद जातिवाद यही हुआ है, विकास नहीं हुआ। नहीं, ऐसी बात नहीं कोई। आप यहाँ देखेंगे विकास हुआ है, रोडें बनी है, पानी का हुआ है, ठीक है, सब विकास हुआ है। सब विकास हुआ है। हाँ जी। तो 27 में क्या लग रहा है, जनता इस बार बदलाव चाह रही है या फिर नहीं, योगी जी के आगे कुछ कोई नहीं टिकने वाला। ऐसा क्या है? क्या है? विकास है, लाइट है, रोड बन रही है, पुल बन रहे हैं, सब कुछ है। तो बोल रहे हैं हमें मौका दीजिए, 300 यूनिट बिजली फ्री देंगे। जो मौका उनको पहले मिला था, ठीक है, उन्होंने नहीं कर पाए, अब इनका मौका है, ठीक है। 27 में कह रहे हैं साइकिल दौड़ेगी इस बार? नहीं, हमारे हिसाब से नहीं दौड़ेगी। आपके हिसाब से नहीं दौड़ेगी? हाँ। अच्छा, तो भैया पीलीभीत की जनता है। सर क्या नाम है? नाम तो बता दीजिए। नहीं बताएंगे? क्या नाम है आपका? नाम। कैसा माहौल है? 27 का इस बार चुनाव भी है और पीलीभीत का माहौल कैसा है? बढ़िया माहौल है। बाबा जी कुछ काम वाम किए है कि नहीं? हाँ, काम वाम किए हैं। ठीक है। हाँ ठीक है। क्या लग रहा है 27 में बाबा का बुलडोजर, अखिलेश की साइकिल? अरे भैया हम तो बुलडोजर वाले हैं भैया। बुलडोजर वाले हैं? क्या है बुलडोजर में ऐसा? अब बढ़िया है, जो नया काम कर रही है। अच्छा, बढ़िया है काम। तो जनता से जानेंगे, देखिए जनता में कितना जोश है और बात करेंगे। भैया क्या नाम है? मैं देवस्वरूप पटेल, किसान नेता, माननीय जितिन प्रसाद जी का समर्थक। अच्छा, क्या कुछ कहेंगे, कैसा माहौल है पीलीभीत का, खासकर पूरे उत्तर प्रदेश का माहौल देखिए, क्योंकि योगी आदित्यनाथ को 9 साल से भी ज्यादा कार्यकाल हो चुका है। ये हमारा संसदीय क्षेत्र केंद्रीय मंत्री जितिन प्रसाद जनप्रिय नेता का है। पीलीभीत से लेकर ये हमारी माँ गोमती उद्गम स्थल का हमारा जिला है। दिल्ली की राजधानी तक गोमती और जौनपुर तक जाती है, पूरब तक 700 किलोमीटर। पूरे प्रदेश में भाजपा की, योगी मोदी, जितिन प्रसाद सबकी लहर हो रही है। कोई नहीं है टक्कर में। और क्योंकि हमें भव्य राम मंदिर दिया, धारा 370 हटाई, और पीलीभीत में जहाँ खड़े हाईवे हमें योगी मोदी जितिन प्रसाद जी ने दिया, फरुखाबाद और भिंड टू राम मंदिर नहीं बचा पाए, चंदा चोरी हो कुछ नहीं, चंदा चोरी गलत कर रहे। जो राम भक्तों पर गोली चलाने वाले थे वे बदनाम कर रहे। और कोई हो, साफ कहना है हमारे भाजपा नेतृत्व का, योगी जी का, मोदी जी का और हमारे जितिन प्रसाद जी का, जो गलत करेगा सजा मिलेगी। 8 जेल गए हैं, अगर 80 चोर और होंगे 80 वो भी जेल जाएंगे। अच्छा, अखिलेश यादव कह रहे 27 में हमें मौका दीजिए, अयोध्या को और ज्यादा जो है खूबसूरत बना देंगे, एकदम सौंदर्यीकरण करवा देंगे। जो अपने परिवार का नहीं हुआ और केवल अपने चचा का नहीं हुआ, अपने घर में विघटन करने जो कुपुत्र आया हो, जो अपने भाइयों का ना हुआ, अकेले तामझाम लेके चला। केवल सैफई हेलीकॉप्टर उतारने से पूरा प्रदेश का ये सत्ता नहीं चलती है। ये 35 करोड़ जनता जनाना, 40 करोड़, ये सबकी जगह जाना होता है, तभी विकास होता है। माननीय जितिन प्रसाद जी ने हम लोगों को नाइलेट IT सेंटर का, पूरे प्रदेश सबसे बड़ा यहाँ पर AI डाटा सेंटर दिया है हमें। यहाँ पर हमें नाइलेट का सेंटर दिया, यहाँ पर हमें यहाँ पर हाईवेज दिए, 4 किलोमीटर का लखीमपुर, नेपाल और पीलीभीत बहराइच जाने के लिए घनारा घाट। सारे विपक्ष कह रहे कुछ विकास ही नहीं हुआ है। विपक्ष गलत, धरातल जनता देख रही है। विकास कहाँ विकास नहीं है? 4 लाइन बन रही है, इतना बड़ा पुल बन रहा है शारदा पे। लोग 150 किलोमीटर चक्कर काट के वहाँ धनारा घाट से अब डायरेक्ट पुल बन जाएगा जाने के लिए। पहले लोग उधर से मैलानी होकर जाते थे। अखिलेश यादव को विकास क्यों नहीं दिखा? अरे अखिलेश यादव तो बहुत बेकार आदमी, जो अपने बाप का नहीं हुआ पब्लिक का क्या होगा।
अरे 27 में सरकार बनाने जा रहे हो। 27 में सरकार बाबा जी की बनेगी और बाबा जी इस बार तो मुख्यमंत्री है, अगली बार प्रधानमंत्री बनेंगे, कोई रोकने वाला नहीं है। कह रहे योगी जी को मठ भेज देंगे इस बार 27 में। अरे जो मठ भेजने वाली बात कर रहे हैं लोग, उनका कुछ नहीं होगा, वो बेकार है सब, वो चोर हैं। अब जब सब चोर इकट्ठे होंगे तो चोरों की ही भाषा बोलेंगे। केवल योगी और मोदी ही इस देश की तरक्की करेंगे। पूर्व मुख्यमंत्री रहे हैं वो भी, ऐसा नहीं है। अरे पूर्व मुख्यमंत्री जो टोटी चुरा के ले जाए वो काहे का मुख्यमंत्री है? टोटी चोर। कह रहे हैं 27 में जब सरकार जाएगी भाजपा की तो चिलम निकलेंगी। अरे भाई साहब 27 नहीं 20 वर्षों तक भाजपा की सरकार जाने वाली नहीं है। 20 वर्षों तक जी। ऐसा क्या काम से? कह रहे हैं सिर्फ बुलडोजर चलवाए हैं। अरे वो योगी जी का कहना है न जेल न बेल, सीधे प्रभु से मेल। ना जेल ना बेल, सीधे प्रभु से मेल। पहले हमारी माताएं बहनें रात में निकलने से डरती थी, आज कहीं भी कोई माता बहनें अगर जा रही है तो कोई उसे छेड़ नहीं सकता, जो छेड़ेगा उसका सीधे एनकाउंटर। जो एनकाउंटर की प्रक्रिया हो रही है कैसे, मतलब कैसा है? क्या कोर्ट कचहरी बाबा ही हो गए, सब कुछ ऑन द स्पॉट कर देंगे? बाबा ने पहले कहा था जो जिस भाषा को समझेगा उसी भाषा में समझाएंगे। कोर्ट कचहरी गलत नतीजा पाओगे, गलत करोगे गलत नतीजा पाओगे। ऑन स्पॉट हमारे बाबा जी का कहना है, गलत करोगे तो आगे वाले चौराहे पे नहीं चौ पाओगे। अच्छा हाँ। अच्छा, कि लोग कहते हैं, विपक्ष कहता है बड़ा धर्मवाद होता है, तो हमारे सिख समाज के भी लोग हैं, उनसे भी बात करना चाहेंगे। क्या लग रहा है? करने दो। अच्छा हो रहा है, बताइए क्या लग रहा है? आपको नांदेड़ तक ट्रेन मिली है? नहीं, हम बात करेंगे। बताइए क्या लग रहा है? धर्मवाद तो नहीं हो रहा है भाजपा की सरकार में? नहीं हो रहा है, सबको एक बराबर समझ रखा है। विपक्ष कह रहा है सिर्फ जाति धर्म पे बांटे हैं सिर्फ, और कुछ हुआ ही नहीं है। राम मंदिर एक बनवा दिया, उसी पे वोट मांग रहे हैं। ये तो विरोधी कहेगा ही। अच्छे वो कहने का काम है, विरोधी का कहने का काम है, वो तो कहता रहेगा। जो हम अच्छा कर रहे हैं हम कर रहे हैं, जो हम अच्छा कर रहे हैं वो कर रहे हैं। सिर्फ बुलडोजर चलवाए हैं और क्या किए हैं? बुलडोजर चलाने वाली बात, जब मेरे घर को तोड़ेगा फिर मैं भी आगे खड़ा हूँगा। हाँ, जो हमेशा दूसरे को तोड़ने की बात करता हो, जो सिर्फ एक समूह की बात करता है, एक धर्म की बात करता है, तो उसे वैसे ही लगेगा कि हम भी उसी विशेष रूप से। कौन एक समूह? कौन नहीं, आप मंचों में देखिएगा सीधे एक ही समूह की बात करते हैं। पूर्व मुख्यमंत्री जी दूसरे किसी समूह की बात की है, किसी वर्ग की बात की हो, किसी धर्म की बात की हो, आज तक तो नहीं करते देखा कभी। क्या अखिलेश यादव एक ही समूह की बात करते हैं क्या? आज तक जितनी सरकारें आई हैं, क्या जनता पार्टी, भाजपा और कांग्रेस, सभी सरकारों में सबसे सर्वप्रथम हमारी भाजपा सरकार ने जो कार्य किया है, जो कार्य सन 2011 से और आज 26 तक जो कार्य किए हैं वो सबके हित में किए हैं, किसी का अनित नहीं किया है। ऐसे कारनामे जो उन्होंने कहा वो विकास वायदे पूरे किए, किसी सरकार ने नहीं कर पाए। कुछ कर पाए? अखिलेश भैया कहते हैं अभी भी जो है विकास नहीं हुआ, महिलाएं बेटियां अभी भी सुरक्षित नहीं है। भाजपा की सबसे ही प्रथम नंबर पर आई है। दूसरे जो भी कार्य हुए हैं वो सबके हित में हुए हैं। भारतीय जनता पार्टी जिंदाबाद। कह रहे, सुनिए कह रहे हैं, विपक्ष कह रहा है कि वोट चोरी करके ईवीएम हैक किए हैं, बैलेट पेपर चुनाव कर रही है, हम सरकार बनाएंगे। ये सब निराधार गलत कह रहे हैं, अफवाहें उड़ा रहे हैं। जनता योगी जी के और मोदी जी के साथ चल रही है, उनका तारीफ कर रही है। जहां पर हमारी भारतीय जनता पार्टी पैर गड़ा देगी उसे कोई भी हटाने वाला नहीं है। अखिलेश जी कह रहे हैं कि 27 में अगर भाजपा चुनाव जीतती है तो चुनाव खत्म हो जाएंगे, अब चुनाव ही नहीं होगा। नहीं, बिल्कुल ऐसा नहीं होगा। जो हमेशा से कारीगर चले आ रहे हैं, हमारी सरकारें बन रही हैं, उनमें सभी से श्रेष्ठ हमारे योगी जी और मोदी जी ने जो भी कारनामे जनता के प्रति, महिलाओं के प्रति, लड़कियों के प्रति, युवाओं के प्रति जो भी कार्य किया है वो उनके हित में किया है। 27 में तो अखिलेश जी कह रहे हैं साइकिल दौड़ेगी सिर्फ। नहीं, ये सब निराधार गलत है, ये अफवाहें उड़ रही है। भारतीय जनता पार्टी जिंदाबाद। क्या नाम है? मेरा नाम है बद्री प्रसाद। क्या कहेंगे, कैसा माहौल है? ऐसा है, इस देश के लिए पहली बार हमारे माननीय पूजनीय प्रधानमंत्री जी, पूजनीय योगी जी इस देश को मिले हैं। इससे पहले ऐसा प्रधानमंत्री नहीं मिला था।
ना ऐसा कोई मुख्यमंत्री मिला था। आज हमारे देश में ऊंच नीच भेदभाव जातिवाद से हट करके ये हमारे प्रधानमंत्री और योगी जी भेदभाव तो कह रहे भाजपा कर रही है, जाति धर्म पर जो है लड़वा रही है, मंदिर मस्जिद पर लड़वा रही है। अखिलेश यादव वहीं पीडीए की बात कर रहे हैं। वो उनके कान बहरे हैं, वो अपने कानों की ठेठ निकलवाएं। उनके ऊपर आंखों पर मोतियाबिंद आ गया है, वो उसका इलाज कराएं। कौन? अखिलेश यादव जी। अरे हाँ, विपक्ष है भैया, वो क्या विपक्ष है मगर उनको दिखाई नहीं पड़ रहा है। याद करो उस मोदी को, वह नव का निर्माता है। ऐसा नेता मातृभूमि पर बार बार नहीं आता है, बार बार नहीं आता है। पहली बार मिले हैं। सबका विकास सबका साथ, ये उनका प्रथम नारा है। और पूरे देश में इतना कार्य हुआ, इतना काम हुआ है, जनहित में, जनता जनार्दन के हित में काम किया है। उनका एक नारा है, छलदम्ब देश पाखंड झूठ, अन्याय से निस्दिन दूर रहें, जीवन हो सुच सरल अपना, नित प्रेम सदा रस बरसाए। हम दीन दुखी निबलों बिकलों के सेवक बन संताप हरे, जो हैं अटके भूले भटके उनको तारे खुद तर जावे। जिस देश राष्ट्र में जन्म लिया बलिदान उसी पर हो जावे। अच्छा, ये मोदी जी का। अच्छा, अखिलेश यादव को मौका नहीं देंगे क्या 27 में? अखिलेश यादव अब वो आगे मौका मिलने वाला नहीं है। ये सरकार हमेशा चलती रहेगी, चलेगी। कह रहा वोट चोरी करके सब जीते ले रहे हैं। वोट चोरी नहीं होता है, वो गलत कहते हैं। वोट चोरी, जब जनता वोट दे रही है भाजपा को विकास के ऊपर, तो चोरी कहाँ से हो जाएगा? ईवीएम है क्या कह रहे हैं? नहीं, वो साहब वो गलत तो है। बैलेट पेपर चुनाव काहे नहीं करवा रहे कह रहे हैं? दिल पे राज करती है भाजपा। है जी, जनता के दिल पे राज करती है भाजपा, ईवीएम हैंग नहीं करती है। जनता के दिल पे। हाँ, दिल के। ऐसा क्या काम कर दिए सिर्फ बुलडोजर के अलावा? बुलडोजर नहीं, सब मतलब जितने भूमाफिया थे और जितने भी मतलब माफिया लोग थे, सब घर में घुस गए, या तो जेल चले गए या फिर इनकाउंटर होकर चले गए। कह रहे गुंडा माफिया तो अभी भी हैं, जितने जो गुंडा माफिया थे भाजपा में चले गए। वॉशिंग मशीन है, पूरा धुल दिए, साफ हो गए गुंडे माफिया। नहीं, ऐसा नहीं, ये तो सब विपक्ष की बातें हैं भाई, ऐसा कुछ नहीं है। अखिलेश जी अभी भी कह रहे हैं। नहीं, वो तो कहेंगे ही, उन्हें क्या है, वो तो कहेंगे ही। आगे जो है 2027 में मेरी जीत क्लियर हो जाए, इसलिए वो षड्यंत्र रच रहे हैं। ये बिल्कुल सरासर झूठ है। अच्छा, 27 में कह रहे हैं अगर भाजपा जीतती है तो चुनाव ही खत्म हो जाएगा, अब चुनाव नहीं होंगे। कुछ नहीं है, जो कह रहे हैं वो गलत कह रहे हैं। ये जनता जितनी पूरी है, ये सब पक्ष में, सब योगी मोदी के पक्ष में है। कोई बिल्कुल कोई ऐसी कोई बात नहीं है। अच्छा, कह रहे लोकतंत्र खत्म कर दिया। देखिए, बार बार ईवीएम बात आती है। आप 4 राज्यों में अभी चुनाव हुए, उनमें 2 जगह गैर भाजपा बनी, कांग्रेस बनी। तमिलनाडु में गैर भाजपा बनी, वहाँ भी ईवीएम चुनाव हुए, ऐतिहासिक उन्हें जीत मिली। वहाँ भी ईवीएम हैक नहीं हुई। जहाँ आप जीत जाओ वहाँ ईवीएम सही है, और जहाँ बाहर जाओ वहाँ ईवीएम गलत है। ये बिल्कुल गलत है, यही पता लगता धरातल में। आप सुनिए कि लाखों की जनता जनार्दन देवतुल्य यहाँ आई है, एक जिले की। तो आप लगाइए कितना क्रेज है मोदी योगी जी। काम वाम कैसा करते हैं? काम बहुत बढ़िया चल रहा है। कह रहे रोजगार, शिक्षा, सब शिक्षा उच्चा सब सही है। अब युवा है, आप देखिए ये युवा है हमारे साथ, युवा काफी परेशान रहता है। विपक्ष कहती है कि युवाओं के लिए सरकार कुछ नहीं कर रही है, तो आप बताइए। बहुत महंगाई है। हाँ, सरकार क्यों नहीं कर रही? बहुत कुछ कर रही है सरकार, कर क्यों नहीं रही है? हम लोग बेरोजगार थे, ऐसा नहीं है कि नरेगा के पैसे आते हम तो उसी से पढ़ते हैं, पूरी पढ़ाई उसी से करते हैं। अभी तक एक रुपये पैदा नहीं किया है, जितना नरेगा का आता है वही मिलता है, हम लोग वही से पूरी तैयारी करते हैं। एग्जाम भी निकाल चुके हैं। किसी कारण फिजिकल में नौकरी है ही नहीं कह रहे, भाजपा सरकार में नौकरी नहीं निकल रही है। निकल क्यों नहीं रही? कितनी नौकरी निकल रही है? जिगरा तो होना चाहिए, जिगरा होना चाहिए नौकरी लेने के। निकल रही है नौकरी, बहुत जिगरा नहीं है युवाओं के पास, क्या है? तैयारी नहीं करते मन से, लगन से, क्यों नहीं? भर्ती आए पुलिस में, नेगेटिव मार्किंग बिल्कुल नहीं थी। पेपर लीक हो जा रहे हैं आप कह रहे हैं? नहीं, मैं नहीं कह रहा हूँ पेपर लीक हो जा रहे हैं। बच्चे तैयारी करें, प्राप्त करें। मेरे यहाँ से 15 लड़के लगे हुए हैं इंडियन आर्मी में, इस बार लगे हुए हैं। उनके पास 15 लड़के, उनके पास जिगरा होना चाहिए भाई साहब। अच्छा, हाँ, मैं 1 रुपए कभी पैदा नहीं करता हूँ, 1 रुपए में पैदा नहीं करता हूँ। नरेगा का जितना पैसा आता है मैं उसी से पैसे से पैदा करके और मतलब अपनी पूरी पढ़ाई करता हूँ। मैं एग्जाम निकाल चुका हूँ, मैं फिजिकल में फेल हो गया था, और इस बार नहीं तो अगली बार मैं ले लूंगा नौकरी। अगली बार ले लेंगे। आपको उत्साह बहुत बढ़िया है। देखिए भैया, ये है पीलीभीत की जनता, युवा है,
और बहुत बुजुर्ग लोग भी हैं, हर तरीके के लोग हैं जो आज बड़ी बेबाकी से अपनी राय रख रहे हैं कि 27 के चुनाव में क्या कुछ होने वाला है। क्या नाम है? पवन कुमार। पवन कुमार जी, ये बताइए माहौल कैसा है? माहौल कैसा है? 27 में चुनाव है। हाँ 27 में हो जाएगा। क्या हो जाएगा? अखिलेश जा रहे? नहीं अखिलेश तो जा रहे, बहुत दूर जा रहे वो। अरे आ रहे हैं, 27 में सरकार बना रहे हैं। कौन कह रहा है? अखिलेश खुद कह रहे हैं। अरे अखिलेश कह रहे हैं तो इस बार यूपी में सिर्फ साइकिल दौड़ेगी। नहीं कि वोटर कहेगा, ये बताओ। अखिलेश कहेंगे या वोटर कहेगा? वोटर कहेगा वो होगा ना, अखिलेश कहे जरूर है। बाबा की सरकार थी है और अभी से बाबा की सरकार ही आएगी। कह रहा वोट चोरी के दम पे सब जीते ले रहे हैं। ऐसा नहीं, वो वोट चोरी के दम से कौन जीत रहा है भाई? पब्लिक का सपोर्ट है तभी तो जीत रहा है भाजपा। जबरदस्ती क्यों कहलवा रहे हो? सही तो कह रहे हैं, जबरदस्ती क्यों कहलवा रहे हो? भाई वोटर जो चाहेंगे वो होगा। जीतेंगे, बाबा जीतते थे, बाबा जीते रहेंगे, जीतेंगे जीतेंगे। अरे कुछ काम वाम किए हैं? नहीं, सब बाबा ने तो काम किया है, सारी गुंडे निपटा दी बाबा ने उत्तर प्रदेश की। उत्तर प्रदेश का आदमी अपने आप को सुरक्षित महसूस कर रहा है। कब्जेदारी बंदे बिल्कुल नहीं थे, रोज होल्ड अप होता था, रोज जिंदारे मर्डर हो जाते थे। इन युवाओं से पूछो, योगी मोदी जिंदाबाद। अच्छा, क्या कैसा माहौल था? इतना बेकार माहौल था क्या? और क्या? कोई भी बेटी सुरक्षित नहीं थी, कोई भी बेटी कोई भी बहन सुरक्षित नहीं थी। रात को निकल नहीं सकती थी। और ट्रांसफार्मर फूकता था तो चंदा होता था गांव में, एक महीने में आता था ट्रांसफार्मर। अब आ जाता है 12 घंटे के अंदर। वो तो कह रहे 27 में हमें हमारी सरकार बनाइए, महिलाओं को 40,000 रुपए देंगे, 300 यूनिट बिजली फ्री देंगे। राम मंदिर नहीं किया, वो तो राम मंदिर पे भी बोल रहे हैं। जो लोग राम मंदिर को लूटते थे, जिन्होंने राम मंदिर पे गोली चलवाई, उनके मुंह से अच्छा नहीं लगता कि वो राम मंदिर के चंदे का हिसाब हिंदू लेगा, क्योंकि हिंदू का चंदा है। अरे वो भी तो हिंदू है। वो हिंदू हैं। अरे भाइयों वो हिंदू हैं क्या? टोपी लगाते हैं, टोपी लगाते हैं। अरे क्या अखिलेश यादव हिंदू हैं? अरे क्यों नहीं भैया, यादव है यार। अरे समाज यादव हिंदू हैं, अखिलेश यादव हिंदू नहीं है। यादव तो हिंदू हैं, सब यादव हिंदू हैं। वो खुद मंदिर बनवा रहे सफाई में। मंदिर बनवाने से क्या होता है? जो आज तक मंदिर के दर्शन करने नहीं गया वो क्या मंदिर बनवाएगा मेरे भाई? अपना मंदिर बनवाएंगे तब जाएंगे। हाँ, अपना बनवा ले, अपना स्वयं का, अपना अखिलेश यादव अपने मंदिर तुरबा के मस्जिद बनवा देंगे। जब सत्ता में आएंगे तो तुरबा के मस्जिद बनवा देंगे। ऐसे हैं। हाँ, अरे ऐसा न कहिए। ऐसा नहीं है। जब तक योगी की सरकार है, जब तक टोपी नहीं लगाते हैं। जब आ जाएगी अपनी सरकार में तो टोपी लगाएंगे। फिर कहेंगे मुस्लिम हमारे भाई हैं, हिंदू कोई भाई नहीं है। और क्या है? पाकिस्तान की दीवारें बनेंगी, मंदिर नहीं बनेंगे। अभी मंदिर बन रहे हैं। इसलिए जो सनातन के साथ रहेगा इस देश के अंदर वही राज करेगा। और बाबा सनातन के साथ हैं, इसलिए बाबा ही उत्तर प्रदेश के अंदर राज करेंगे। दूसरा क्या बाबा सिर्फ सनातन की ही बात करेंगे? हिंदू मुस्लिम सनातन में सब है, सनातन में सब है। आपको पता नहीं है? सनातन में मुस्लिम भी है, सनातन में ईसाई भी है, सनातन में सिख भी है। सनातन सबको लेके चलता है। सनातन वसुधैव कुटुंबकम की बात करता है। अच्छा। ये तो उनसे पूछो जिनके इतने इतने बड़े धर्म हैं, जो पंथ हैं। सनातन में तो सब शामिल है। बाबा सबकी बात करते हैं, लेकिन बाबा तुष्टिकरण नहीं करते हैं। बाबा सिर्फ मुस्लिमों को टारगेट करते हैं, बुलडोजर से मुस्लिमों के जनता नहीं विपक्ष कहती है। नहीं, विपक्ष को कहने दो, जनता नहीं कहती है। जो जनता कहती है वो होता है। ना विपक्ष ना सत्ता, केवल जनता। लोकतंत्र में केवल विपक्ष तो सवाल करती है सरकार से। विपक्ष झूठे कोई भी सवाल करे, इससे क्या फर्क पड़ता है? जनता जो कहती है वो सच होता है। कह रहे 27 में विपक्ष का काम ही खत्म कर देंगे। अरे 27 में विपक्ष अपने कर्मों से खत्म हो जाएगा। सरकार नहीं खत्म कर देगी। 27 में विपक्ष अपने कर्मों से खत्म हो जाएगा। इतने बुरे कर्म है क्या? हाँ, विपक्ष के इतने बुरे कर्म हैं। अभी भूली नहीं है जनता गुंडा राज इस प्रदेश का, अभी नहीं भूली है। अच्छा, तो भैया पीलीभीत की जनता बड़ी बेबाकी से अपनी राय रख रही है 27 के चुनाव को लेकर। जनता का सीधे तौर पर यही कहना है कि इस बार बदलाव नहीं होगा। फिर से जो है बाबा मुख्यमंत्री बनने जा रहे हैं। 27 के चुनाव में बुलडोजर ही चलने जा रहा है। भैया 1 मिनट बात कर लेंगे। भैया क्या नाम है? बलजीत सिंह। क्या कहेंगे, कैसा माहौल है? 27 में भी चुनाव है। बिल्कुल बढ़िया है, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा है। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। क्या बाबा का बुलडोजर इस बार आएगा? अखिलेश की साइकिल बहुत ज्यादा। साइकिल तो गई अब। कहाँ गई साइकिल? अरे साइकिल तो चली गई, ना भी चले गया साइकिल साइकिल तो 27 में आ रही कह रहे हैं। नहीं, बिल्कुल नहीं आएगी नहीं? नहीं आएगी। अब फोन खिलेगा। मौका तो एक बार दीजिए। नहीं, बिल्कुल नहीं। अब मौका बहुत मिल चुका उन्हें। अब बस यही है, बाबा जी का बुलडोजर यही है। तो भैया इन लोगों का कहना है जो है यही है, बस अब योगी ही चाहिए इन लोग को। बाकी आप क्या सोचते हैं? आपको क्या चाहिए? क्या 27 में बदलाव चाहिए या फिर
बाबा तिबारा हैट्रिक लगाएंगे। तो तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए हेडलाइंस इंडिया। शादी का किचन महके जहां, गोल्डी किचन किंग मसाले हो वहां। गोल्डी लाए हैं फ्रेश लॉक टेक्नोलॉजी जो रखे मसालों को हर समय फ्रेश।